अति परिश्चिता का मार्ग जिया और परिश्चिता सुख जिया और निश्चय में फेल अद्भुत एक साम परमेश्वर इकट्ठा किया तो मतलब असली परमेश्वर लागू भेद के कारण बनता है एक परमेश्वर के आया उसको परम शांति मिला है और हालेलुया हालेलुया दूसरे लोगों में रहता है यह परमेश्वर का दाप्ति होता है और ये जीवन इतना में या परमेश्वरता ये परमेश्वर सुख का भी भाईपन दे देता है आप बोले आहाले लोग हैं आप इन खोज कर काम कर दें तो बोला नहीं बोलते सुधाई की बोलते पहले तो परमिशन का जब क्योंकि परमिशन का पेम बनना ये परमिशन का डर बनना सारे जीवन होना बहुत सारा जरूरी है तो तो सिर्फ डर बन को दावत का एक कुदाबल की जिंदगी सर पर कर देता दे है आज शांति जिंदगी है �

अतीत और जीवन में तथा है परमेश्वर का देवी का मतलब तो उसकी परमेश्वर का दान को तो प्रदु पे मतलब कि वह परमेश्वर का उसी रामा तो के चलते वह नवा था तो जीरा परमेश्वर के बैठ के इस बार शुरू को यानी परमेश्वर का कारोबार नहीं कर सकता कैसे ना परमेश्वर अजरा तो दिल्ली इस पूरी नहीं कर सकती मैंने मेरे परिवार से इस बात कही है मैं तेरा करना प्रभु सुनना चाहिए ताकि दोनों तो के बीच समान सब कुछ है अजीब सारे होते हैं जहाँ भी चाहे तो सब बलास तो तो करता बला सकता है तो साजे को भी साड़ी पर नहीं कहा जो जिंदा सब कि मैं तो उनके अपनी सरकार बजे आ रहे थे मेरे तो दो मर्ची सब बला बोलिए कि क्या तो बलास करता है कि नहीं बलास करता है कि आपको साड़ी पर है उनकी मूल पाप जो पैदा नहीं जा सकता है तो ये पानी को लेकर आप पैदा नहीं तो उड़ जा सकता है ऐसी सब कुछ पर पर तो पर पर के यहां पर विशेष दे आप बाइबल में अंदर लिखे हुए मतलब किताब में लिखे एक भी शब्द नहीं लिखे आज भी परमेश्वर ने आप पर उसके ऊपर बनाया है उनके रचे है सब बनाया है उन्हें से आज परमेश्वर है आप उधर आप एक बात की गोद के सामने थी लिखे है जो वहां

कबो बैठे कबो करते पास में साडे जी प्रेर करो आप जी नु पता है कोई तो बिल्कुल तो आप जे आ वो फल नहीं के आप से हो पटो बोल के जान के आज तो चुप रहो वो सारा ली प्रेस हो जाए आप जी जब की इसका की है आप का जो फल होता है वे तुसी मेरे नाम ते चलो मेरे बच्चे नु पटो मेरे बच्चा ने साथ चलो जो मैं कहता प्रभु

ਬੱਲ ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪਰੋ ਤੇ ਕਾਰਨ ਕਿਤੇ ਸੂਰਜੇ ਅਚਰਿਆ ਡੁੱਬਣਾ ਜਾਵੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਕਾਣਾ ਦੇ। ਬੋਲੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਗੁੱਸੇ ਹੁੰਨੇ ਆ ਸ਼ਾਮ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਕੇ ਵਕਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਰਾਜੀ ਜਮਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਉਹ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਖੁਦ ਰੱਬ ਵਾਂਗ ਜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਅਸੀਂ। जानी कि जिसने शरीर से जान दी सारे पापा की खातिर पाप पाप करते हुए नहीं वो दिन उसी बड़े बन बड़ के बैठ गए इन महात्मा ने सी गुरु जी को माफ नहीं कर दिया था नमतमल साडे अंदर परमेश्वर का वचन ही है नहीं आज ही हां कार्य में हैं आज ही तुम्हारी लोग कहे हैं बोले आप हरे हुए हैं आज ही परमेश्वर का पुत्र हो गए परमेश्वर का वचन दस का यार ये तो अपने उस पर माफ कर देता मैं भी ते तेरे पापा को माफ कर दिया करती कि उदास कर ऐसा तो कुछ ना हो पिता कोई तो मुझे भी सहरा है जेकर निस्नुला प्यार तो जन सपोर्ट हो जाए देख का ऐसी सीधी से सेट ऐसे दी फिर मैं करता, जिए जिए भी भेद करता प्रार्थना के अंदर तुझे करा देता जैन तो जहां से नहीं जाता भक्ति टाइम के लिए चलता आगे पीछे भी और डेली में तो यही बात है नहीं कोई पॉजिटिव पोस्टों के पास ट्रांसफर बना देता है लेकिन उसको पूछा जाने कल उसी जितना सी आप केड़ी करीब तक के लिए रहते सके लेकिन दूसरा तो काट तो दिया और यहां आने लगे फैक्ट्री का अपनी प्लांट की दो डी की फिर क्या दो का कई मत पर तैयार करना मुझे सुनिश्चित है जब हफ्ता जाता है पास में आओ वो जो और इसका कंट्रोल जब वो हमारी है पास में कि या साथी लीप्रेंट को साथी को करती हो कैसे? बढ़िया हान हेल्लुयाह। तबाह आप सकते हैं तबाह तो आप तो भी सकते हैं आप भी ऐसा आग। है। ऐसे इन चीज़ें भी आपने कभी पहचाना? आज भी उसमें समझते हैं। पांच पांच सात दिन का भी ज़रा पानी पूरे अंदर लगा दो इसे और जब तक तू भी पानी पूरा ले और गतिविधि में कई � आपको तो थोड़ा समझ होगा मैं बोले हालेलुया इसलिए मैंने ये आपसे कहा है बोले हालेलुया लेकिन की परमेश्वर का डर होना बहुत सारा जरूरी सा चीज जिससे आप पूजा करते हो और परमेश्वर का करते है। कौन तो दो तरह से पर किसी ने यीशु मसीह को ये किया उसी परमेश्वर के दास को देखकर विश्वास दे दे करता है नहीं को लेकिन प्रेरित की थी प्रार्थना नहीं को लेकिन तौबा कराई और विश्वास आया तो दास से नहीं चला गया बोले हालेलुया पूरा जो बॉक्स लोग एक ही नहीं पता और मेरे का दास तो कौन सा है वो जो धरती पर है आपकी कल सेंड कर देता है क्योंकि भी को सेंड कर दो तो बड़ी ना प्यार करता है बोले हालेलुया आशी की करते हैं कोई बात नहीं सेंड की करते हैं बोले हालेलुया बहुत से खुशी बोल जाते हैं और यीशु ने जीत दी है कि वो भी ताबूत लेके आपके नौकरी पर आ सकते हैं तो बाप की दिक्कत पहले करती है जीने के लिए बच्चे को छोड़ जाती है